जूटा कव्वा बहुत जूट बोलता था वो हर समय दूसरे पक्षियों से अपनी बहादरी के जूट बोलता रहता तोता और तोती नदी के पास बैठे हुए थे जूटा कालू कव्वा वहां आ जाता है एक बार की बात है मैं छोटा सा था मैं अपनी दादी के साथ ऐसे ही नदी पर बैठा हुआ था फिर फिर क्या हुआ कव्वे फिर फिर बैठे बैठे मेरी दादी नदी में गिर गई और मैं अपनी दादी को बचाने के लिए नदी में कूद पड़ा मैंने बड़ी भादरी से गहरी छलांग लगाई और नदी की लहरों को चीरता हुआ अपनी दादी को नदी से बाहिर निकालाया क्या तुम गहरे पानी में तैड़ ना जानते हो कालू भेया हाहा। सागर में भी नदी तो क्या मैं सागर में भी तैर सकता हूँ उंची लहरों से लड़ सकता हूँ मैं और तुम्हारा पती तुम्हारा पती तो पहली ही छलांग में डूब जाएगा मिठू जी ये कवा कितना बहादूर है कि तुम भी सागर में तैर सकते हो ऐसे फजूल कामों के लिए मेरे पास समय नहीं है देखा देखा डर गया डर गया न बिठू मैं न कहता था ये काम सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ बिठू अगर इस कवे की तरहा तुम भी गहरे पानी में तैर सकते तो मैं भी गर्फ से बता सकती दूसरों को कववा वहां से चला जाता है वो रात अपने ढूटे हुए गोंसले में गुजारता उसके पास घर तो था नहीं मगर बातें करता बड़ी बड़ी फिर एक दिन कालू कववा कबूतर और कबूतरी के पास जाता है पिशले साल की बात है तब मेरी माँ जिन्दा थी एक बार जंगल में आग लग गई अच्छा फिर फिर क्या हुआ कालू कववे होना क्या था सब परेशान थे छोटे भी और बड़े भी मगर मैं तो शान्त था क्या तुम्हें आग से डर नहीं लगता सुनो सुनो तो मेरी माँ ने मुझे से कहा कालू बेटा अब तुम ही हो जो इस जंगल के पक्षियों की जान बचा सकते हो तो क्या बचाईया अपने पक्षियों की जान हाँ मैं सागर पर गया और एक बड़ी सी बाल्टी में सागर का पानी लाकर जल्दी से जंगल की आग भुजा दी एक बाल्टी पानी से जंगल की आग कैसे बुज सकती है कालू मुझे मालूम था मुझे मालूम था तुम ये सवाल जरूर करोगे वो बाल्टी बहुत बड़ी थी इतनी के इस जंगल से भी बड़ी मैं सब कर सकता हूँ मैं बहुत बहादर हूँ मैं आँखें बंद करके उड़ सकता हूँ मैं उल्टा उड़ सकता हूँ मैं तेज हवा और बारिश में भी उड़ सकता हूँ ये सुनकर कबूतरी तो कुछ ज्यादा ही एक्साइटिड हो रही थी कपूतर जी क्या आप भी आँखें बंद करके उड़ सकते हो अगर उपर वाले ने मुझे आँखें दी है तो मुझे क्या जरूरत है आँखें बंद करके उड़ने की देखा देखा मैं ना कहता था ऐसा कोई नहीं कर सकता मुझ जैसा कोई नहीं है कोई मेरा मुकाबला नहीं कर सकता मेरी भी इच्छा है के मेरा पती भी बहादुर हो वो भी बारिश और तेज हवा में उर सके वो मुकाबला कर सके सब मुश्किलों का तो फिर इसे छोड़ो और जाकर कोई और कबूतर ढूंडो जो मेरे जैसा हो भाग चल भाग यहां से बड़ाया बहादुर कहीं का हसते हुए कालू कवा वहां से चला जाता है कबूतरी अपने पती कबूतर से कहती है वो ठीक ही तो कह रहा है हर कबूतरी की ख्वाहिश होती है कि उसका कबूतर भी ऐसा ही बहादूर हो वो एक नमबर का जूटा है सब जूट बोल रहा है वो ऐसे किसी की बहादूरी से जलना ठीक नहीं है तुम जिनता ना करो मैं बताऊंगा तुम्हें कि वो कितना बहादूर है फिर ऐसे ही कुछ दिनों बाद चिडिया, कबूतर, कबूतरी, तोता और तोती सब एक जगा बैठे हुए थे के कालू जी फिर से वहाँ आ जाते हैं कालू भीया, आज अपनी भादूरी का कौन सा किसा सुनाने जा रहे हो हाहाहा, सुनाता हूँ, सुनाता हूँ मैं जवान था जब एक बार हमारे जंगल में एक बड़ी चील आ गई उसके लंबे लंबे नाखुन थे और बड़ी सी मौटी चाँज, सब डरते थे उससे क्या आपको डर नहीं लगता था उस चील से? बताता हूँ, बताता हूँ वो चील जैसे ही जंगल में आती सब डर के मारे अपने अपने घरों में छुप जाते मैं अपने घर के बाहर बैठा हुआ था बड़ी चील को देहकर मुझे बहुत गुसा आ गया मैं घर में गया और एक बड़ा सा डंडा लाकर चील के सामने खड़ा हो गया वो चील मुझे देहकर बहुत डर गई, वो रोने लग गई फिर फिर क्या हुआ, वो चील डरते हुए भाग गई हाँ हाँ हाँ, वो वो तो डर के मारे मुझे से माफिया मागने लगी सब ऐसे कालुकवे की बातें सुर रहे थे, जब कबूतर उची आवाज से कहता है भागो भागो, वो सामने बड़ी चील आ रही है कबूतर ने इतना ही कहा था, के कालुकवा डर के मारे उठकर टेजी से भागता है जल्दी में वो सामने वाले पेड़ से टकरा कर गिर जाता है उसे देखकर सब भंस रहे थे बचाओ, बचाओ, कोई मुझे चील से बचाओ ये है इसकी असल बहादुरी का किस्सा, सबने देख लिया कवे भीया, आप तो रोने लग गए, कुछ नहीं है, कोई चील नहीं आई कबूतर आपसे मजा कर रहा है तुम जूटे हो, तुम एक नमबर के जूटे हो आज हमें सम मालूम हो गया, तुम कितने बहादुर हो ऐसे कालू कवे को सब के सामने शर्मीनदा होना पड़ता है और वो रोता हुआ, वहाँ से चला जाता है चिडिया का बेटा कुकू, और कबूतर का बेटा कीकी खेर रहे थे के वहाँ जगू कवा अपनी मोटर बाइक लेकर आ जाता है देखो देखो, मेरे पापा ने मुझे नई बाइक लेकर दी है ये बहुत तेज दोरती है, और मैं तो इसे हवाँ में भी उच्छाल सकता हूँ जगू, बलीज, हमें भी अपनी मोटर बाइक चलाने दो मुझे भी, मैं भी चलाऊंगा ना, ना, मेरे पापा ने मुझे मना किया है मैं किसी को अपनी बाइक नहीं दूँगा तुम भी अपनी अपनी ममा से कोो, वो भी तुम्हें मोटर बाइक ले दे ऐसा कहते हुए जगू कवा वहां से चला जाता है ममा, मुझे भी ले कर दे, मुझे भी मोटर बाइक ले कर दे क्या जिद लगा रखी है बेटा? आपके पापा आने वाले हैं, उन्हें बताना कीकी के पापा भी आ जाते हैं क्या बात हो रही है मा बेटे में? यह आपका बेटा शाम से जिद कर रहा है के मुझे मोटर बाइक लेनी है नहीं मेरे बच्चे, अभी आप बहुत छोटे हो जब आप बड़े होगे, तो मैं आपको मोटर बाइक ले दूँगा जगू भी तो छोटा ही है उसके पापा ने उसे मोटर बाइक ले दी है जगू भी तो छोटा ही है ममा प्लीच मुझे भी ले दे और फिर कुकु भी अपनी ममा को तंग कर रहा था और उसे मोटर बाइक लेने की जिद कर रहा था बेटा मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं है कि मैं आपको मोटर बाइक ले कर दूँ अगर होते भी तो आप अभी बहुत छोटे हो सब बड़े होगे एक मैं ही अभी छोटा हूँ ऐसा कहते हुए कुकु अपना मू दूसरी तरफ करके सो जाता है चिडिया और हर्याली तोती बैठी हुई थी दोर से जगु कवा मोटर बाइक भगाते हुए आता है और उनके पास आकर वन वीलिंग करता हुआ गुचर जाता है ये कवा किसका बेटा है कितने बुरे तरीके से मोटर बाइक चला रहा है ये कालू और गोरी का बेटा जगु है मैं अभी जाकर इसकी मम्मा को बताती हूँ गोरी बेहन वो बहुत तेजी से वन वीलिंग करते हुए हमारे पास से गुचर था वो अभी छोटा है वो चोट भी लगवा सकता है तुम सब चलते हो मेरे बेटे से सब चलते हैं अगर उसके बाबा ने उसे बाइक ले ही दी तो आप सब के पेट में क्या तकलीफ है भलाई का तो जमाना ही नहीं मैं आपको समझाने आई थी और आप उल्टा मुझे ही बुरा भला कह रही है चल चल भाग यहां से बड़ियाई सियानी चिडिया चिडिया वहां से चली जाती है जग्गू पूरे जंगल में बाइक भगाता कभी इधर तो कभी उधर चाचा चम चम मेरी बाइक का सालेंसर नकाल दें मोगर बेटा फिर यह बहुत शोर करेगी इसलिए तो मैं कहता हूँ आप निकाल दें मुझे अच्छा लगेगा फिर जग्गू अपनी मोटर बाइक का सालेंसर निकलवा लेता है अब तो जग्गू की मोटर बाइक ऐसे शोर कर रही थी जैसे जंगल में कोई तूफान आया हो आज दूसरे जंगल जाता हूँ और वहां के पखशियों को अपनी मोटर बाइक दिखाता हूँ ऐसा सोचते हुए जग्गू दूसरे जंगल जाता है वो नदी के पास से गुजरते हुए वन वीलिंग कर रहा था कि उसकी बाइक कंट्रोल से बाहिर हो जाती है और सीधी जाकर पेर से टकरा जाती है जगू का सर पेर से टकराता है और वो गिर जाता है बुलबुल का घौंसला पास ही था शोर सुनकर वो वहां आती है अरे ये तो कवे का बेटा है भागी भागी बुलबुल गोरी कवे के घर जाती है वो तस्तक देती है मौटी क्या बात है क्यों आई हो मेरी नीद खराब करने गोरी गोरी तुम्हारा बेटा मोटर पाइक से गिर गया है क्या बुल बुल ये तुम क्या कह रही हो गोरी रोने लग जाती है बुल बुल कहा है मेरा जगू मेरा जगू ठीक तो है वो नदी के पास गिरा पड़ा है गोरी भागती है कालू कववा भी आ गया था वो दोनों अपने बेटे को उठा कर घर ले आती है काफी देर गुजर जाने के बाद जगू को होशाती है डॉक्टर चील मेरा जगू ठीक तो है हाँ इसकी जान बच गई है मगर इसकी टांग तूट गई है मैंने पटी बांध दी है मगर अब कभी भी ये खड़ा नहीं हो सकेगा चील दी कुछ करें जितने चाहो पैसे ले लो मगर मेरे बेटे को ठीक कर दो कालू अगर इतनी छोटी सी उमर में इसे इतनी बड़ी बाइक लेकर दोगे तो ऐसा तो होगा चील वहां से चली जाती है गोरी और कालू रो रहे थे वो खुद को दोशी समझ रहे थे क्योंकि उन्होंने अपने हाथों से अपने बेटे को अपाहिच बना दिया था मगर गुजरा समय अब लोट कर नहीं आने वाला था